सावन का महीना था और एक तोता अपनी पत्नी तोती और 3 छोटे बच्चों के साथ कांवर यात्रा पर निकला था। लेकिन रास्ते में अचानक तेज बारिश, बिजली गिरना और भारी तूफान आ गया। पानी का सैलाब आया, तोते की पत्नी और बच्चे बह गए। बस वो अकेला रह गया, चीखता तड़पता हुआ। उसने कांवर को सीने से लगाया और कहा, हे भोलेनाथ, मेरी दुनिया उजड़ गई, अब तू ही सहारा है। उसी वक्त आसमान से रोशनी फूटी और शिव शंकर स्वयं प्रकट हो गए। भोले ने तोते की आंखों से आंसू पोंछे और कहा, तेरी भक्ति ने मुझे बाध्य कर दिया। उन्होंने अपने त्रिशूल से पानी को चीर दिया और उसमें से तोती और तीनों बच्चे जिंदा सुरक्षित निकले। तोते ने अपनी फैमिली को गले लगाया और सब ने कांवर चढ़ाई शिवलिंग पर एक साथ। दोस्तों, तोते की भक्ति और भोलेनाथ के प्यार के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।